Hello students and good morning to all of you. And this is Vijay Singh and I'm going to discuss with you the another important topics and unit of income tax law and practices, the unit fourth. The topic is computation of income under the head of capital gains. It comes under the section 45 to 55. And this is a lecture first for that particular topic. This is our lesson outline, means which covers in that particular topic. The first one is chargeability of income under the capital gains. कौन कौन सी इनकम कैपिटल गेन्स में आती है, सेक्शन 45 सबसेक्शन 1 में आता है. डेफिनेशन ऑफ कैपिटल असेट्स सेक्शन 2 सबसेक्शन 14. डेफिनेशन ऑफ ट्रांसफर सेक्शन 2 सबसेक्शन 47. शॉर्ट टर्म एंड लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स. ठीक है, तो ये जो चार पॉइंट है, ऑल दीज थिंग्स आर डिस्कस इन द फर्स्ट लेक्चर. देन कंपटीशन ऑफ कैपिटल गेन्स, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट. दिस विल बी डिस्कस इन सेक्शन 2, पार्ट 2 में हम डिस्कस करेंगे. केस ऑफ लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट नॉट एडजस्टेड सब्जेक्ट टू द इंडेक्सेशन, स्पेशल केसेस ऑफ कंपटीशन, कैपिटल गेन्स, स्लंप सेल, destruction and compulsory acquisition. All these two things I will discuss in section 3, part 3 mein hum discuss karenge. Certain transfer not treated as transfer, section 47. Special cases of computation of full value of consideration, section 50C, section 50D. Reference to valuation of officers, section 55A. All three things are discussed in, will discuss in section 4th, yeah, part 4th of that particular lesson. Then exemption from capital gains and tax rate of capital gains will be discussed in part 5th. So I will discuss this particular topic in 5 lectures and we'll continue. The first one is learning objectives of the particular section. So the provision of the computation of income capital gains from capital gains are applicable in for the incomes from transfer of capital assets. At the end of this lesson, you will be understand what are the capital assets, section 2, subsection 14, क्या होती है. Transfer, transactions are treated as a transfer. कौन कौन से transaction है जिनको हम जो है transfer के रूप में treat कर सकते हैं. Calculate capital gains कैसे calculate किया जाता है. And know what transaction are not treated as transfer, ऐसे कौन से transaction को treat नहीं किया जा सकता. And exemption available, कौन कौन से exemptions है. Compute tax on the capital gains, capital gains में कैसे हम tax को calculate करेंगे. ये सारी चीजें आपको समझ में आ जानी चाहिए after the complete discussion of that topic. So this is a learning objective. Main keys या की sections covered in the पर्टिकुलर सेशन अगर हम बात करें, कौन कौन सी चीजें आएंगी. सेक्शन 45(1) आएगा, वेसेस चार्जेस, 45(1)(IA) डिस्ट्रक्शन ऑफ कैपिटल असेट्स. फिर 45(2) सबसेक्शन 2 आएगा, इसमें कन्वर्जन ऑफ कैपिटल असेट इनटू स्टॉक. फिर 45(2)(A) ट्रांसफर ऑफ डीम्ड सिक्योरिटीज. 45(3) ठीक है, ट्रांसफर ऑफ कैपिटल असेट्स बाय पार्टनर टू द फर्म. 45(4) ट्रांसफर ऑफ कैपिटल असेट्स बाय द फर्म पार्टनर. 45(5) compulsory acquisition of assets. 45(5)(a) joint development agreement. 46(1)(2) liquidation of company. Section 46(a) buyback of own shares. Section 45(7) transactions not regarded as transfer. 50(b) slump sale. 50(c) FCB FVC for real estate. ठीक है, 50(c)(a) FVC unlisted shares. 50(d) FVC not certain. Level 54 exemption from capital gains. 55 cost of acquisition and cost improvement. 55A reference to the valuation. Other sections hai yahan, section 2 14 capital assets, section 2 subsection 47 transfer hai, section 10 37 hai capital gain exempted on compulsory acquisition urban agriculture land, section 10 subsection 37 capital gain arising under the land pooling schemes of Andhra Pradesh, section 111A ST CG short term capital gains at 15% on shares,
112 tax rate at long term capital gains, 112A tax on long term capital gains in certain cases. All these sections will be discussed in that particular. So this is the first thing, chargeability of income under the capital gains. It is comes under the section 45 subsection 1. So section 45 subsection 1 charging sections hota hai. यहाँ होता क्या कि क्या कैपिटल गेन्स में क्या चीजें आती हैं इसको मैं समझना है. तो एनी प्रॉफिट और गेन्स अराइजिंग फ्रॉम ट्रांसफर ऑफ कैपिटल असेट इज टैक्सेबल अंडर द हेड ऑफ कैपिटल गेन्स इन द प्रीवियस ईयर इन विच द ट्रांसफर हैज बीन प्लेस्ड. ठीक है, तो कोई भी प्रॉफिट या गेन जो हमने किसी भी प्रॉपर्ट यानी कि कैपिटल असेट्स को ट्रांसफर किया है, यानी कि वन पर्सन से दूसरे पर्सन को सेल किया हो, यानी कि प्रॉपर्टी का जो ओनरशिप है वो ट्रांसफर हुई हो, तो इज टैक्सेबल अंडर द हेड ऑफ कैपिटल गेन्स इन द प्रीवियस ईयर, जो भी हमारा फाइनेंशियल ईयर है उसमें, एंड इन विच द ट्रांसफर हैज बीन टेकन प्लेस. तो ये लिया जाना चाहिए पर्टिकुलरली, तो जिस पर्टिकुलर पे हम कैलकुलेट कर रहे हैं, लाइक जैसे कि हम लोग लैंड लेते हैं, तो लैंड क्या होता है कि जो प्लॉटिंग हम कराते हैं, प्लॉट अगर आपने लिया, तो सपोज करो आपने 2011 में कोई प्लॉट लिया जिसकी वैल्यू 10 लाख रुपए थी, और फिर 2020 में जाके आपने उसको बेचा और आपको 20 लाख रुपए में बेचा. तो जिस समय आपने उसको खरीदा था उस समय मार्केट वैल्यू 10 लाख रुपए थी, फिर जब आपने उसको बेचा था उसकी मार्केट वैल्यू 18 लाख रुपए, लेकिन आपने 20 लाख में बेचा, तो आपने 2 लाख का उस पर गेन जो है वो अर्न किया. तो जो गेन में आप अर्न करेंगे तो उस गेन को हम जो है यहाँ पर कहते हैं कैपिटल गेन या प्रॉफिट ऑफ कैपिटल असेट. ठीक है, तो इसीलिए वो जो गेन आ गया उस पर टैक्स जो है आपका चार्ज होता है, इसी को हम चार्जिंग सेक्शंस में रखते हैं. सेकंड थिंग इसमें हम डिस्कस करेंगे कैपिटल असेट्स. कैपिटल असेट्स होती क्या है, सेक्शन 2 सब सेक्शन 14 में आपका ये आता है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू जस्ट अंडरस्टैंड द कैपिटल गेन्स, देन यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड द कैपिटल असेट मींस. तो प्रॉपर्टी ऑफ एनी काइंड हेल्ड बाय एसएससी, किसी भी टाइप की प्रॉपर्टी जो किसी भी एसएससी ने रखी हो, वेदर और नॉट कनेक्टेड विद हिज बिजनेस और प्रोफेशन, चाहे वो बिजनेस प्रोफेशन जरूरी हो या नहीं हो, पर्सनल भी होगी तब भी आपका जो है वो प्रॉपर्टी जो है टैक्सेबल होती है. Any security held by foreign institution investors, FFI, किसी भी type की security जो FFI या which invested in the security as per SEBI guideline या regulation but does not include, क्या नहीं stock is included, any stock in trade other than securities referred to in sub clause of B. ठीक है, तो stock in trade है जो है, लेकिन ये इंक्लूड नहीं होगा. पर्सनल इफेक्ट की बात करें तो मूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए, बियरिंग अपेरल एंड फर्नीचर्स वगैरह फॉर पर्सनल यूज, आपने यूज किया उसको, असेस फॉर द डिपेंडेंट फैमिली मेंबर आल्सो, तो ये इसका इफेक्ट होगा पर्सनल में. देन पर्सनल इफेक्ट इंक्लूड्स द फॉलोइंग, ज्वेलरी, आर्कियोलॉजिकल कलेक्शन, ड्राइंग्स, पेंटिंग्स, स्कल्पचर्स, एनी वर्क ऑफ आर्ट. ठीक है, पर्सनल इफेक्ट है, ये सब चीजें इसमें इंक्लूड हो जाती है. उसके अलावा तीसरी चीज है एग्रीकल्चर लैंड इन इंडिया सिचुएटेड इन रूरल एरियाज, अगर है. फॉलोइंग टाइप्स ऑफ एग्रीकल्चर लैंड आर कैपिटल असेट्स, एग्रीकल्चर लैंड सिचुएटेड इन अर्बन एरियाज ऑफ इंडिया, एग्रीकल्चर लैंड situated outside India, all these two things are taxed. Urban area section 2 subsection 1 A mein kehta hai, any area within the jurisdiction of municipality and municipal corporation, cantonment board and which has been populated of at least 10,000 or more. theek hai, to aisa urban area kya hota hai, jahan par jo municipality area hota hai ya corporation ya cantonment zone hota hai, isko jo hum army cantonment kehte hain, jiski jo area jo population hai wo 10,000 se upar honi chahiye kam se kam, aur any area within the distance measured aerially up to 2 kilometers from local limit of the above jurisdiction have been populated more than population is 10,000 but up to the 1 lakh, 10,000 से 1 lakh तक होनी चाहिए, या up to 6 kilometer from local limits of above jurisdiction having population of 1 lakh to 10 lakh. ठीक है, up to 8 kilometers from the local limit of above jurisdiction have been population of 10 lakh. ठीक है,
10 लाख से ऊपर भी हो सकते हैं। तो ये जो सब चीजें हैं वो हार्मोनिटी में आती है। एग्रीकल्चर लैंड है, इसमें दो तरह की लैंड है, वो तो आपका जो है जो लैंड होगी वो आपकी टैक्सेबल हो जाती है। गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड्स भी इसमें जो है वो आपकी एसेट मानी जाती है, कैपिटल एसेट, इश्यूड अंडर द गोल्ड डिपॉजिट स्कीम 1999 एंड गोल्ड डिपॉजिट सर्टिफिकेट इश्यूड अंडर द गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम 2015 में भी आप इसको देख सकते हैं। तो इसके हिसाब से जो भी हम इसको करेंगे, जो भी एसेट्स जिसपे भी आपको बेनिफिट होगा वो सब आपका कैपिटल एसेट्स होगी और उसका जो गेन होगा वो कैपिटल गेन्स कहलाएगा। देन ट्रांसफर, ट्रांसफर क्या है? अब हम लोग बात करें कि ट्रांसफर ऑफ असेट्स की बात हो रही है, तो सेक्शन 2 सबसेक्शन 47 में ट्रांसफर को दिखाया गया है। तो सेल, एक्सचेंज और रिक्लूनिसमेंट, ठीक है, ऑफ द कैपिटल असेट, कोई भी सेल और एक्सचेंज या रिक्लूनिसमेंट हो असेट्स का तो वो ट्रांसफर कहलाएगा। एग्जिस्टिंग्यूशमेंट ऑफ एनी राइट इन द कैपिटल असेट्स, वो एग्जिस्टिंग अगर चेंज होता है, कंपल्सरी एक्विजिशन ऑफ कैपिटल असेट्स अंडर एनी लॉ, किसी भी लॉ में अगर हम कंपल्सरी एक्विजिशन करें, कन्वर्जन ऑफ कैपिटल असेट इनटू स्टॉक इन अ ट्रेड ऑफ बिजनेस, एनी ट्रांजेक्शन इन विच पोजेशन ऑफ इमोबाइल प्रॉपर्टी इज टेकन अंडर सेक्शन 53A ऑफ ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट, एनी ट्रांजेक्शन वेदर बाई वे ऑफ बिकमिंग अ मेंबर ऑफ और एक्विजिशन शेयर इन द कोऑपरेटिव सोसाइटीज, कंपनी और AOPs विच हैज इफेक्ट ऑफ ट्रांसफर अनेबलिंग द एंजॉयमेंट ऑफ इमोबाइल प्रॉपर्टीज, maturity or redemption of a zero coupon bond, so all these things are comes under the category of transfer, ठीक है, ये सब का transfer category में आता है, इनको हमें देखना पड़ेगा। Now the types of capital gains, दो तरह के जो gains होते हैं, there are two types of capital gains, short term capital gains STCG और दूसरा था लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स LTCG, ठीक है। तो कैपिटल गेन शॉर्ट टर्म STCG, इट इज अराइज ऑन ट्रांसफर ऑफ शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स, जब हम शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स को ट्रांसफर करते हैं तो इट अराइजेस, एंड व्हेन लॉन्ग टर्म एसेट्स जो है इट अराइज ट्रांसफर ऑफ लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स। नाउ शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स क्या होती है, गेन्स क्या होते हैं STCGs, शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स basically it means a capital assets held by the lessee for not more than 36 months, ठीक है, as a capital assets जो 36 months से ज़्यादा आपके पास hold नहीं होना चाहिए, and immediately prior to its date of transfer. However, the following assets are treated as short-term assets if they are held for not more than 12 months. Generally जो है 12 months का हम देखते हैं, लेकिन कई जो है in case when the lessee acquires an assets as a gift or by will, ठीक है, the period for which the previous owner hold the asset is also included. तो अगर हम कोई चीज acquire करते हैं ऐसी चीज, an asset is a gift by will और अपने इच्छा से ये दिया गया हो, तो for which the previous owner hold the assets is also included. तो जो period है वो भी हम इसमें include कर लेंगे, ठीक है। लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स क्या होते हैं, गेन्स क्या होते हैं, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स बेसिकली एसेट्स अदर देन द शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स इज रिगार्डेड एज लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स। सबसे पहले चीज है, जो भी शॉर्ट टर्म में नहीं आती है उसको हम लॉन्ग टर्म में रखेंगे। इसमें यूनिट ऑफ सम म्यूचुअल फंड्स होंगी, यूनिट्स ऑफ UTIs हो सकती हैं, सिक्योरिटीज लाइक डिबेंचर्स, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज लिस्टेड इन रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज इन इंडिया, इक्विटीज एंड प्रेफरेंस शेयर्स इन अ कंपनी, तो ऑल दीस थिंग्स आर ट्रीटेड एज अ लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स एंड on that the we calculate the long term capital gains. देखिए कि table form में भी आप इसको देख सकते हैं, capital assets की बात हो रही है। यहाँ पर हम listed securities other than unit of mutual fund on recognized stock exchange in India, UTI, unit of equity owned oriented funds, zero coupon bonds, etc. So all these things are treated held for the period up to 12 months preceding date of transfer. It is known as a short term capital assets. ठीक है, अगर ये 12 महीने तक रखा है तो उसको हम शॉर्ट टर्म कहेंगे, एंड इफ द मोर देन 12 मंथ्स प्रोसेसिंग डेट ऑफ ट्रांसफर हेल्ड पीरियड होल्डिंग पीरियड इट इज लॉन्ग टर्म, अगर ये 12 महीने से ज्यादा होल्डिंग पीरियड तो ये लॉन्ग टर्म कहलाएगा। अब अनलिस्टेड शेयर और इमूवेबल प्रॉपर्टीज हेल्ड फॉर अप टू द 24 मंथ्स प्रोसेसिंग डेट ऑफ ट्रांसफर, देन इट विल बी नोन एज अ शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स, अगर ये 12 महीने तक हेल्ड की गए तो शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स होगा, इफ हेल्ड फॉर द पीरियड ऑफ मोर देन 24 मंथ्स देन इट विल बी नोन एज द लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट्स। देन अदर एसेट्स की बात करें, हेल्ड फॉर अप टू द 36 मंथ, इसके अलावा जो भी एसेट्स होंगी
अगर वो 36 मंथ तक हेल्ड किए हैं तो देन दे विल बी नोन एज अ शॉर्ट टर्म. इफ दे हेल्ड मोर देन 36 मंथ देन शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट्स, देन दे विल बी ट्रीटेड एज लॉन्ग टर्म. ठीक है, इसको शॉर्ट टर्म ना पड़े, ये लॉन्ग टर्म आएगा बाय मिस्टेक, शॉर्ट टर्म है. सो थैंक यू वेरी मच, आई होप यू अंडरस्टैंड ऑल दिस थिंग वेल.